Good morning, students. We will continue with the file handling. Yesterday we discussed about the two type of files, text file, and second one is binary file. And in text file, if we want to write the data. For writing purpose, there is a write function and write lines. And in case we want to read the data, there is a read function, character wise reading, then read line, it will read one line. Or if you are giving any value inside this parameter, so it will read the number of characters. अगर मैं five दूंगा तो five characters read होंगे. And there is read lines. So it will read complete lines from top to bottom. Now next is here I am going to make some program of read lines. ठीक है, कल हमने किया था कि read और read use किया था character wise reading के लिए और split use किया था word wise reading के लिए. ठीक है, in offline period. तो now look at here. I am using def keyword for writing the data. I will make one file open whose file name is data.dat file, and this file is for writing mode, means you are going to write the data. So I will get the input from the user. And then write that string into the file. Or remember, if your here s is a list, उस केस में आपको write lines लगाना पड़ेगा in place of write. After that, close the file. Now I am calling this function. Saving the file in desktop text file 1, enter the string, this is lab period. Okay, up in case I am using here a mode, data will be appended. Okay, so main ek aur add data add kar raha hu. Doing practical of Python. Okay, so in my file, my text file, there will be two lines. So ये देखो बेटा, my text file is here. Open with Notepad. So here line is not changed. If you want to change the line, use slash n here. So यहाँ पे हमने क्या करना है, slash n लगाना है. After writing line, you can use here f dot write in double quotes slash n. So line automatically change. Line will be changed. Now after I am again running this. I am adding third line.
So in my file, which there is one problem, line change because the same nahi ki maine. So ye three files are there, three lines are there. Ab main yahan pe right line ke upar work kar raha hu. Theek hai, so I'm making here this as a comment. Here I am using function read data f is equal to open. Now my mode will be read mode. See reading. Now if I am using here read function, it will read all the complete data. ठीक है, character wise. अगर मैं read और split अगर combine लगा रहा हूँ, it will word wise. But if I am using here read lines, look at here f dot read lines, so it will read complete file from top to bottom and create a list, and different lines will be an element. ठीक है, element बन जाएगा इसका. तो three lines है तो उसके three elements आएंगे. मैं print करा के देख रहा हूँ यहाँ पे print l. I'm calling the function. I am running this. So look at here, first line, second line, third line. Okay. Now, suppose I am using here 4 I in L. Okay. उससे क्या होगा, आई में पहले फर्स्ट लाइन आएगी, देन सेकंड, देन थर्ड, देन फोर्थ, लाइक दिस. एंड इफ आई वांट टू काउंट नंबर ऑफ लाइंस, ठीक है, तो आई विल टेक वन वेरिएबल x इज इक्वल टू 0. जैसे लाइन चेंज होगी x में इंक्रीमेंट लग जाएगा, और आफ्टर द लूप आई विल प्रिंट नंबर ऑफ लाइंस x. These are three lines. Second player. Now, in place of counting, here number of lines counting हो रही है. Clear? Now, in case I find out number, I want to display lines start with T. ठीक है? So what I will do here? Section look at here. Tab में counting नहीं करनी. एक्स में हटा दूंगा यहां से. ठीक है, इफ अब आई में आपकी पूरी लाइन है, स्ट्रिंग है आई. ठीक है, आई द जीरो एलिमेंट फर्स्ट कैरेक्टर डबल इक्वल टू टी. ठीक है, यू वांट टू डिस्प्ले द लाइन, तो प्रिंट सॉरी प्रिंट आई. आई में कंप्लीट लाइन है. I am running this. So look at here. There is only one line. Two lines are there. This is lab period. This is file handling chapter. जो हमने second line थी हमारे पास. एक मिनट, मैं बंद करके चला रहा हूँ उसको. प्रोग्राम ओपन कर रहा हूँ. टेक्स्ट फाइल, डेटा फाइल. ये देखो second line थी doing practical of Python. ये skip हो गई. ठीक है. Now next is
Next is we are making a short program. So इसमें भी आप इन क्लास क्लास प्लस वन आपने स्ट्रिंग चैप्टर किया था, उसमें डिफरेंट फंक्शंस थे, ठीक है? तो यू कैन यूज दैट फंक्शन हियर. सपोज आई एम यूजिंग हियर आई डॉट स्वैप केस फंक्शन. स्वैप केस क्या करता है, रिवर्स में अगर कैपिटल है तो कैपिटल कीजिएगा, स्मॉल स्मॉल है तो कैपिटल स्मॉल कीजिएगा कैपिटल. तो इफ आई एम रनिंग दिस, ये देखो कैपिटल टी स्मॉल में हो गया और रेस्ट ऑफ लेटर वास इन स्मॉल लेटर, ठीक है? तो कैपिटल में हो गया. तो आपको पेपर में ऐसा कुछ भी आ सकता है कि इसकी आउटपुट कैसे आएगी, ठीक है? हमने पूरी लाइन को क्या कर दिया, स्वैप केस. So this type of things you can apply in your program. ये देखो पूरी लाइन रिवर्स हो गई, ठीक है? जब हमने किसी भी स्ट्रिंग को रिवर्स करना हो तो कॉलन कॉलन माइनस वन लगा दो, स्ट्रिंग क्या हो जाएगी, दिस इज कॉल्ड यस सिस्टम को हम क्या कहते हैं, स्लाइसिंग. 0.5 तो 0 से 0 के 4 तक जाएगी, ठीक है? ये स्लाइसिंग है. अगर हमने नेगेटिव रिवर्स करना है तो कॉलन कॉलन माइनस वन, पूरी स्ट्रिंग क्या हो जाएगी, रिवर्स में, ठीक है? क्लियर है ये? और इफ यू वांट कि ये जो रिवर्स में हुई स्ट्रिंग है वो दूसरी फाइल में राइट हो जाए, इफ यू वांट टू राइट दिस रिवर्स लिस्ट, ठीक है? जो रिवर्स हुई है लाइन पूरी की पूरी दूसरी फाइल में राइट करनी है तो क्या करोगे, एक और फाइल ऑब्जेक्ट लोगे, ठीक है? ओपन फंक्शन लगाओगे, ये हमने कल भी डिस्कस किया था. डाटा अब न्यू फाइल डाटा वन बना दिया, डेटा टू बना दी, डॉट डीएटी फाइल. अब वो फाइल किस मोड में होगी, राइटिंग मोड में, ठीक है? तो यहाँ पे जो हमने प्रिंट कराया, हमने प्रिंट नहीं करवाना, हमने क्या कराना है, F1 डॉट राइट. किसको राइट करना है, आई को, इस ऑर्डर में, रिवर्स ऑर्डर में. तो ये फाइल किस फाइल में जाएगा, F1 किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, Yeah, I'm running this. So look at here, there is no any error. So I'm checking in my desktop. There is a second file, data2. Okay, I open that file. Ye dekho. This is lab period. This is a file handling chapter. Here, note down this. Online students, any doubt here? Manvia? Yes, sir. Any doubt, beta? No, sir. Okay.
So this is all about read lines. Okay. अब आपके दिस टॉपिक इज नॉट गिवन इन योर बुक कि हम राइट रीड लाइन फंक्शन लगाते हैं, ठीक है? तो आई एम गोइंग टू मेक ए प्रोग्राम विद द रीड लाइन, ठीक है? सेम प्रोग्राम एक So look at here. I am opening the file in reading mode. मैंने reading mode में file को open कर लिया. अब बस complicated सा हो जाएगा problem. यहाँ पे ना हमें पता होना कि कितनी lines है इसमें. मैं ऐसे कर रहा हूं, वैसे मुझे पता 3 लाइंस है, तो आई एम यूजिंग हियर रेंज 3. पर इतना वैलिड प्रोग्राम नहीं है, पर हम एक तो आपको मैं एक डेमो दे रहा हूं रीड लाइन कैसे वर्क करता है, ठीक है? रेंज यदि मुझे पता 3 लाइंस आ गए इसमें, तो मैंने यहां पे क्या कर दिया, यहां पे f यहां पे l इज इक्वल टू f डॉट रीड लाइन. तो वो रीड लाइन बेटा एक ही लाइन रीड करेगा ना, एक ही लाइन रीड करेगा. और मैंने यहां पे चेक कर दिया, इफ पहले हम डिस्प्ले करते हैं एल को, ठीक है? उसके बाद हम वर्क करेंगे प्रिंट एल. तो 3 टाइम्स एक लाइन रीड हुई, डिस्प्ले हुई, रीड हुई, डिस्प्ले हुई. ठीक है, तो अब अपने इसको रिवर्स करना है. हमारे पास L है, तो हमने L को स्क्वायर ब्रैकेट में कॉलन कॉलन -1 कर दिया. रिवर्स ऑर्डर, ठीक है? बट इन द केस ऑफ राइट लाइंस हमें पता होता है लूप अपने कहां तक चलाना है, पर हमें यहां पे ये नहीं है कि हमें लूप कहां तक, हमें वी विल हैव टू डिसाइड. सपोज यहां पे मेरे पर 100 लाइंस है, मुझे 100 देना पड़ेगा, क्योंकि रीड लाइन रीड वन लाइन एट ए टाइम, क्लियर? दैट इज अ ड्रॉबैक, अदरवाइज इट इज वर्किंग द सेम. रीड लाइन हम ऊपर लगा रहे थे, रीड लाइन लगाना है तो लूप के अंदर लगाना, तभी वो मल्टीपल लाइन को रीड करेगा. Clear? Now, concept clear? So now there are different programs. Yes, Ishpaneet. Sir, अगर हम यहाँ पर while loop use कर ले, sir, while it true, तो sir उसके बाद तो sir फिर वो मतलब की read खुद करेगा ना फॉर राइट रेंज की जगह, ऐसे कर लो ना व्हाइल. यस सर, व्हाइल ट्रू, तो सर फिर वो रेंज देने की जरूरत नहीं पड़ेगी ना. हाँ, ऐसे कैसे भी कर सकते हैं, बट कांसेप्ट मतलब आपका रीड लाइंस इज अ बेटर सॉल्यूशन. ओके सर, ये आपका कंटिन्यूटी में चल पड़ा लूप, तो सर फिर ऐसे मतलब वाइड रूल से कर नहीं सकते मतलब. अब ये देखो, यहाँ पे हमें कोई ना कोई लॉजिक लगाना पड़ेगा उसको ब्रेक करने के लिए. यस सर, ठीक है. आई विल सर्च द कोडिंग ऑफ दिस वन, कैसे इसको ब्रेक करना है, ठीक है? तो आप इसको सॉल्यूशन हमारे पास है रीड लाइंस, ठीक है? नाउ नेक्स्ट इज नाउ here I can open the file data file and read the content. This is a text file. If the contents are readable, this is a text file. Now next topic is your binary file, clear? Now in case
you are using binary file, the concept is totally changed. Okay, for first of all, for using binary file, we will have to import one module, that is pickle. ठीक है, इसमें हमें कोई मॉड्यूल कॉल करने की जरूरत नहीं पड़ेगी. बट इफ वी आर वी वांट टू यूज बाइनरी फाइल, तो हमें क्या करना पड़ेगा, कॉल इंपोर्ट करना पड़ेगा पिकल. ठीक है, तो आई एम नाउ गोइंग टू डिस्कस बाइनरी फाइल कंसेप्ट. सो इंपोर्ट पिकल. ठीक है, नाउ फर्स्ट इज हमने रीडिंग और राइटिंग दो चीजें हमने करनी है, वी नो दैट. ठीक है, इन केस यू वांट टू राइट द डेटा, ठीक है, फर्स्ट आई एम गोइंग टू राइट द डेटा. आई ओपन द फाइल, फाइल नेम इज आई एम टेकिंग हियर माय फाइल. अगेन अपेंड मोड, बट हियर देयर इज वन चेंज. Section, look at here. Because how we will tell the Python ki this is a binary file, you will have to use your B. It means RB, WB, AB. B means binary. Here is append, but mode is binary. ठीक है, section clear हो गया. तो हमने binary mode में ले लिया file. Now, you can do this with the help of a list or with the help of a dictionary. दोनों से आप कर सकते हो. तो मैंने एक empty dictionary ले लो या empty आप list ले लो, आपके ऊपर है कि अगर आपने empty list लेनी है तो आपने क्या करना है. Suppose I want to add the data of a student, तो आपने एक stool ले लो कि ठीक है, अगर dictionary है तो ऐसे ले लेना है, अगर list है तो ऐसे ले लेना है. Clear. Next is, now if I want to add only one record, तो while loop लगाने की जरूरत नहीं है. ठीक है, तो यहां पर मैं क्या कर रहा हूं, सबसे पहले एक student का roll number input ले रहा हूं. तो integer input enter रोल नंबर. तो ये एक तरह से ये रिकॉर्ड ऐड करने के लिए यूज हो रहा है. टेक्स्ट फाइल में वी ऐड द स्ट्रिंग ओनली, बट हियर वी आर गुड, वी आर एडिंग रिकॉर्ड लाइक रोल नंबर 1, नेम एबीसी, मार्क्स 45, एक कंप्लीट रिकॉर्ड. ठीक है, तब हमने क्या यूज करना, बाइनरी फाइल यूज करनी है. सेकंड इज आई एम टेकिंग हियर नेम, एंटर marks, then I take here, enter name, then I take here marks. So three elements I have, so I am going to convert this in float. अब आपने क्या करना है, इसको लिस्ट में कन्वर्ट कर देना. ठीक है, तो यहां पे अगर एम्प्टी लिस्ट नहीं भी लेनी तो आप ऐसे भी ले सकते हो कि यहां पे टू इज इक्वल टू आर एन, देख लो बेटा इधर आर एन कॉमा नेम कॉमा मार्क्स. तो आपके पास जो लिस्ट बनी उसमें पहले आगे जो भी रोल नंबर इनपुट करोगे, 1 है तो 1, कॉमा नेम इज एबीसी, कॉमा मार्क्स 45, तो पूरी की पूरी लिस्ट बन गई. ठीक है, अब आपने क्या करना है, इस लिस्ट को फाइल में राइट करवाना है. ठीक है, तो फॉर राइटिंग द डाटा इन द फाइल देयर इज अ डंप फंक्शन. कौन सा फंक्शन है, डंप. तो पिकल, क्योंकि पिकल का ये फंक्शन है मॉड्यूल में, डंप. ठीक है, अब किसको डंप करना है, स्टू को थ्रो करना है. ठीक है, किस में करना है, एफ में. एफ क्या है,
फाइल ऑब्जेक्ट, क्लियर? ठीक है, आफ्टर दैट डंप करने के बाद फाइल को क्लोज कर दो, एफ डॉट क्लोज. नाउ so I call the function. Okay, I'm going to run this program. Here is another bracket required here. So look at here. Yeah, the white same nahi hua because chal ek kuch gadbad hai. Save this. Roll number 1, name ABC, marks 78. ठीक है, program close. अब उसके बाद मैंने फिर से next record add करना है, फिर से run किया. Roll number 2, name MNO, marks 89. ठीक है, 2 records आते हैं. I close the file. Here is my file is here. I open the file, look at here, in a binary format, non-readable format, machine level language. ठीक है, तो ये जैसे मशीन में पड़ी हुई है वैसे आ गई. अब इसको आप रीड नहीं कर सकते. If I want to read, I will have to type the coding. Script लिखनी पड़ेगी, script के बिना नहीं वर्क होगा. This is called binary. हमने देखो टेक्स्ट फाइल में हमने डाटा राइट किया, वो रीडेबल था, बट इन बाइनरी फाइल डेट इज नॉट इन रीडेबल फॉर्मेट. This is binary your file. ऐसे करना है अपने binary file. Clear? Any doubt here? So this is your binary file reading. ठीक है? ये reading. Oh sorry, writing. Data writing is. So next week we will do the reading work. ठीक है? In fact, next week I am going I am trying to take your 2 practical periods. ताकि ये बाइनरी फाइल में प्रोजेक्ट वर्क भी बन सकता है. तो जितनी आपके पास इसके ऊपर परफेक्शन होगी, इजीली यू कैन मेक द प्रोग्राम, इजीली यू कैन मेक द प्रोजेक्ट वर्क आल्सो. एनी डाउट ऑनलाइन स्टूडेंट्स? अभी सो टाइम इज ओवर. नाउ आई एम गोइंग टू क्लोज द मीटिंग. नोट डाउन द कोडिंग बेटा. ओके बेटा.